शानपुर के। क्या मक्का आप ही की मक्का सारी है? हाँ, ये हमारी मक्का है, 25 बीघा में करी थी हमने ये जी। तो बारिश के चक्कर से काफ़ी नुकसान हुआ है इसमें हमारा। बारिश के चक्कर से मक्का काली भी पड़ी है और कुछ। क्या विभाग कोई ध्यान नहीं दे रहा कि जिसके किसान का नुकसान हुआ है उस पर कुछ मतलब? अभी तो कोई एक्शन लिया नहीं है किसी ने, कोई नहीं आया अभी तो गाँव में, तो उसके कारण लगभग आप अभी फिलहाल में इस मक्के में बता रहे हैं कितना घाटे में रहो, कितने रुपए लगभग डिस्काउंट में है? अभी कुछ पता नहीं भी है क्योंकि बारिश चक्कर में काफ़ी नुकसान हुआ है। 5 बीघा मक्का तो ऐसे ख़राब हो गई हमारी, अंकुरित हो गई है वो तो काफ़ी ज़्यादा जम गई है। तो इस चक्कर में बारिश के कारण? हाँ, बारिश के कारण कट्टों में जम गई नहीं चाहिए। ये पहले स्कूल पे लगी थी, अब यहाँ पे लगाई हमने लाके डबल। आपने कुछ सोचा होगा कि भाव वगैरह बढ़ेगा, अच्छा बनेगा, ये अच्छा भैया ये तो हर कोई सोचता है, किसान सोचता है अच्छा भाव मिले हमें, तो भाव वही चला है 1700-1800 रुपये चल रहा है। लेकिन आप मोदी के लिए कुछ कहना चाहेंगे? मोदी जी क्या कहना चाहेंगे, वो तो अपनी जगह पर सही हैं। कुछ तो कहना चाहेंगे आप, बताइए। क्या कहना चाहेंगे बताओ, इसमें तो क्या कहें, वो घाटा तो किसानों के लिए मतलब कोई किसानों के लिए क्या होना चाहिए, कोई सुविधा होनी चाहिए जहाँ हम अपने वो लगा सकें खेत का। सर आप कहाँ के रहने वाले हैं? शानपुर। आपका नाम? अनेक बार। आप इस मक्के के बारे में कुछ कहना चाह रहे हैं? बारिश होने के कारण क्या मतलब क्या नुकसान हुआ आप किसानों को? बहुत खराब है गई, आधी मक्का जमी ठाड़ी है। आप क्या कहना चाह रहे हैं? ऊपर तक आवाज़ पहुँचाना चाहते हैं कुछ इसके मामले में? कुछ तो सुनवाई होनी चाहिए भाई, मक्का ही सब मक्का खराब है गई। मतलब जो भी है किसान के बारे में, किसान तो परेशान हो रहा है, लेकिन आप बताइए आपका क्या? बहुत नुकसान है। कितना घाटा हो गया आपका लगभग मक्के में? तो गैयन से बड़ा मुश्किल में बचा मिली और 10 क्विंटल मक्का जमी आई। गैया मतलब खराब कर देती हैं ज़्यादातर? गैया आधी खा चुकी हैं जी, आधी गाय खा गई। अच्छा, आप क्या नया चाहते हैं? कष्ट तो मिलना चाहिए यार, कष्ट तो हो गैया बहुत परेशान है, सिगरेट गैया रखा दे तो खा जाती। सरकार कोई ध्यान नहीं दे रही है इस पर? ना।